हेलो गाइस, सुषमा मेकिंग वर्ल्ड में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ सर्दी जुकाम के लिए एक ज़बरदस्त नुस्खा जिसके खाने से बहुत जल्दी आराम मिलता है। मैंने एक अमरूद लिया है जिसको मैं इसको भूनूंगी गैस पे। ये ज़्यादा कच्चा है ना ज़्यादा पका हुआ है। देखिए इसको मैं जब तक ये अच्छे से भून ना जाए तब तक इसको ऐसे घुमा घुमा कर इसको गैस पे भूनना है। इससे खांसी से बहुत जल्दी आराम मिलता है। इसको आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए भुन गया है, अब इसका मैं छिलका हटा दूँगी। इसको गरम गरम खाने से ही आराम मिलेगा। इसका मैंने छिलका हटा दिया है। अब इसको मैं बीच से कट करूँगी 4 भाग में। ये मैंने 4 भाग में कट कर दिया है इसको। अब इसमें मैं काला नमक और गोल मिर्च का पाउडर, काला नमक और गोल मिर्च का पाउडर इसको इसमें लगाना है, छिड़कना है। इससे बहुत खांसी में आराम मिलता है। इसको आप ज़रूर ट्राई करिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बाय बाय गाइस।